الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارک وسلم. سیرت کا آج 51 نمبر بیان ہے انشاءاللہ. ذیقعدہ چل رہا ہے, 1442 ہجری ہے, 7 ہجری یعنی آج سے 1435 سال پہلے ہم چلتے ہیں. صلح حدیبیہ میں یہ معاہدہ ہوا تھا کہ اس سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے صحابہ کے ساتھ واپس تشریف لے جائیں, عمرہ نہ کریں, اگلے سال آ کے کریں. جب صلح حدیبیہ ہو گئی, دونوں طرف سے امن قائم ہو گیا, پھر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی دعوت کے پیغام کو پوری دنیا میں پھیلانے کے لیے, پہنچانے کے لیے مختلف کام کیے جو پچھلے بیانات میں آپ کے سامنے آ چکے ہیں. جب سال پورا ہو گیا, ذیقعدہ کا مہینہ آیا, کہ حدیبیہ کا واقعہ بھی ذیقعدہ میں ہوا, تو نبی علیہ السلام نے صحابہ کو فرمایا بالکل شروع مہینے میں ہی کہ بھئی عمرہ قضا کی تیاری کرو, اور فرمایا کہ وہ تمام لوگ جو حدیبیہ میں ساتھ تھے اگر وہ حیات ہیں تو ضرور ساتھ چلیں, گزشتہ سال میں اگر کسی کا انتقال ہو گیا یا شہید ہو گئے تو وہ تو نہیں جا سکتے, لیکن باقی تمام لوگ وہ تو ضرور ساتھ چلیں, مزید بھی جو چلنا چاہیں وہ بھی چلیں. صحابہ کرام نے شوق سے تیاریاں کیں. حدیبیہ میں 1400 لوگ تھے, 1400 سوار اور 1400 پیادہ اور 200 سوار, 1600. یہاں پہ تقریباً 2200 کے قریب لوگ, 2000 سے کچھ زیادہ لوگ تیار ہو گئے, اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے سفر کی ابتدا کی. مشرکین مکہ سے گو کے معاہدہ ہو چکا تھا, لیکن بہرحال ان کا حسد, ان کی دشمنی سب جانتے ہیں, تو نبی علیہ السلام نے احتیاطاً کچھ ہتھیار ساتھ لے لیے. جو ان سے معاہدہ ہوا تھا وہ یہ ہوا تھا کہ اس سال عمرہ نہیں کریں گے, اگلے سال کریں گے, اور صرف 3 دن مکہ مکرمہ میں قیام کریں گے, اور 3 دن پورے ہوتے ہی چوتھے دن صبح صبح نکل جائیں گے. 72 گھنٹے کا آپ کو جو ہے نا اسٹے ملے گا, گویا 72 گھنٹے کا ویزا ملے گا اس حساب سے, ایک حساب سے سمجھنے کے لیے, اور آپ یہاں ہتھیار لے کے نہیں آ سکتے. اب مدینہ اور مکہ کے درمیان فاصلہ تو بہت, دشمن ہے, صحابہ بغیر ہتھیار کے پہنچے وہاں اس کی نیت خراب ہو جائے تو کیا کرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حفظ ما تقدم کے طور پر ہتھیار ساتھ لیے, اور حرم مکہ سے 8 میل پہلے ایک مقام ہے بطن یا جج اس کا نام ہے, وہاں وہ سارے ہتھیار رکھ دیے, ذخیرہ کر دیا, اور 200 لوگوں کو وہاں چھوڑ دیا, 200 لوگوں کا ایک لشکر چھوڑ دیا کہ بھئی آپ ان ہتھیاروں کا خیال رکھیں, ہم آگے جاتے ہیں عمرہ کرتے ہیں. جیسا کہ معاہدہ ہے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالی, لیکن اگر کافر ہے بد عہدی کر سکتا ہے, اگر وہ بد عہدی کرے تو 8 میل کا فاصلہ بہرحال مدینہ کے 400 کلومیٹر سے کم ہی ہیں. تو آپ نے اس طرح کی تیاری کی کہ کافر کے اوپر انسان وہ مسلمان بھروسہ نہیں کر سکتا, معاہدہ کر سکتا ہے لیکن بھروسہ کافر پہ اوپر نہیں ہو سکتا, وہ کبھی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. تو بہرحال نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اسی طرح ذوالحلیفہ میں احرام باندھا, صحابہ اور نبی علیہ السلام تلبیہ کہتے ہوئے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملک لا شریک لك, یہ کلمات پڑھتے ہوئے تلبیہ کہتے ہوئے آپ لوگ روانہ ہوئے, اور یہ لوگ وہاں سامان رکھ کے اب آگے حرم کی طرف بڑھ رہے تھے.
इस सफ़र के दौरान अब्दुल्लाह इब्न अबी रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुछ अशआर पढ़े जिनका तर्जुमा यह है, काफिरो अल्लाह के रसूल का रास्ता छोड़ दो, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में यह हुक्म दिया है और फरमाया कि बेहतरीन कत्ल वो है जो अल्लाह के रास्ते में हो। हमने तुमसे जिहाद किया, किताल किया और उसका हुक्म ना मानने की वजह से कि तुमने रब की बात को ना माना, और जैसे कुरान का हुक्म आया हमने अमल किया, और आज अल्लाह के हुक्म के से हम तुम्हें ऐसा मारेंगे कि तुम्हारी खोपड़ी सर से अलग हो जाए, अगर तुम मुकाबले पे आओगे तो हम भी तैयार हैं। हज़रत उमर ने कहा कि आप ये क्या कर रहे हैं, ऐसे मौके पे अहराम बांधा हुआ अशआर पढ़ रहे हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसे पढ़ने दो कि इनके ये अशआर तीरों और तलवारों से ज़्यादा उन पर भारी साबित हो रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम तलबिया पढ़ते हुए बहरहाल हरम में दाखिल हुए और इस शान से मक्का मुकरमा दाखिल हुए कि सहाबा कराम आपके साथ हैं। मक्का के जो लोग थे ना, ये मक्का छोड़ के भाग गए, जो बड़े लोग थे ना ये दूर पहाड़ियों में और इधर उधर चले गए। हालांकि मालूम था कि 3 दिन के लिए आना है और तयशुदा मामलात के मुताबिक आ रहे हैं, सारी चीज़ें तय थीं, लेकिन वो मुसलमानों को खुश देखना, मुसलमानों को इकट्ठा देखना और आज़ादी के साथ बैतुल्लाह का तवाफ़ करते देखना तो उन्हें गवारा नहीं था। हसद भी था, बुग्ज़ भी था, गुस्सा भी था। वो तो चाहते तो ये थे कि मुसलमानों को ख़त्म कर दें, उसमें वो नाकाम हो गए बुरी तरीके से। अब वो इसको बर्दाश्त नहीं कर सके तो बहुत सारे लोग जो हैं इधर उधर जाके छुप गए 3 दिन के लिए, और कुछ रहे भी, लेकिन जो बड़े बड़े लोग थे सारे के सारे चले गए। नबी अलैहिस्सलाम का जो सफ़र था ना, ये उम्रे का सफ़र, ये फ़कत उम्रा नहीं था बल्कि एक बेहतरीन दावत भी थी और एक सिफारती सफ़र भी था। और इसमें क्या हुआ, सहाबा कराम की इज्तिमाईयत और मुसावात, अखुवत, तकवा, ईसार, कुर्बानी, ये सब का सब जाहिर हो गया। आज तक काफिरों ने तो नहीं देखा था ना इतनी डिटेल के साथ, इतने अंदर। अब ये 3 दिन जो रहे हैं मक्का मुकरमा में, 3 दिन में नबी अलैहिस्सलाम की इबादत, सहाबा की इबादत, तकवा और एक दूसरे के साथ मोहब्बत, एक दूसरे का ख्याल, ईसार, कुर्बानियाँ, इज्तमाईयत, ऐसे ऐसे मौजुओं के ऊपर उन लोगों की नज़र पड़ी तो इस्लाम की हक्कानियत और ज़्यादा खुल के वाजी हो गई और उनके दिल के अंदर इस्लाम की मोहब्बत का बीज आने लगा। और दूसरी तरफ मुसलमानों की शान व शौकत, क़ुव्वत और दबदबा, इसके अपने असरात थे। और नबी अलैहिस्सलाम इस वक्त अगर चाहते तो मक्का पर कब्ज़ा कर सकते थे, लेकिन मुसलमान कभी बदअहदी नहीं करता, वादा खिलाफी नहीं करता, तो नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसा नहीं किया बल्कि आपने उम्रा अदा किया, उसके पहले तवाफ़ किया, 2 रकात पढ़ी, बैतुल्ला शरीफ के अंदर चले गए, कई घंटे वहाँ रहे और फिर नबी अलैहिस्सलाम सफ़ा मरवा भी दौड़े और जो 70 ऊँट आप लोग लेकर आए थे उनकी जो है कुर्बानी भी दी गई। सारे मामला से नबी अलैहिस्सलाम फारिग हुए और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बैतुल्ला की छत पे चढ़ाकर जोहर की अज़ान भी दिलवाई। नबी अलैहिस्सलाम ने उम्रा अदा किया और इन्हीं 3 दिन के दौरान नबी अलैहिस्सलाम ने एक शादी और की, हज़रत मैमूना बिनत हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। नबी अलैहिस्सलाम ने हालत अहराम में इनसे निकाह किया। नबी अलैहिस्सलाम की ये आखिरी जोजा हैं, आखिरी शादी हैं, उनके बाद नबी अलैहिस्सलाम ने कोई और शादी नहीं की। नबी अलैहिस्सलाम की चाहत ये थी कि सारे कामों से फ़ारिग होके, उम्रे के और बाकी कामों से, कि मैं अपनी अहलिया के साथ यहाँ एक आध दिन रहूँ और उनके साथ वक्त भी गुजारूँ, वलीमे की दावत भी यहाँ करूँ और अहले मक्का को भी जो है ना इस खुशी में शरीक करूँ, उनको भी दावत दूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने इसका अहले मक्का से इजहार किया क्योंकि 3 दिन का टाइम था, कहा कि भाई मैं यहाँ इस तरीके से सब कुछ करना चाहता हूँ, दावत भी तुम्हारी वलीमे की। तो बड़ी बेरुखी से, बड़े बुरे तरीके से मिसबिहेव किया, कहने लगे ना हमें आपकी ज़रूरत ना दावत की ज़रूरत, चले आप यहाँ से, टाइम पूरा हो गया। अब आप बहुत बदतमीज़ी के साथ बुरे रवैये से उन्होंने ये बात कही। 3 दिन पूरे होने के बाद उन्होंने एक कासिद भेजा हज़रत अली के पास कि भाई निकलो, भाई जाओ, भाई आप लोगों का काम पूरा हो गया। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात को पूरा किया, वादे की पासदारी की, किसी किस्म का कोई जोश और किसी किस्म का कोई और सवाल नहीं किया, उनसे बात नहीं की,
उनकी इस बदतमीज़ी को फ़कत बर्दाश्त किया, नज़रअंदाज किया, दरगुजर किया और अब आप वहाँ से चलें। हरम से बाहर आ गए तो वहाँ एक मकाम है, मकाम सर्फ। नबी अलैहिस्सलाम ने वहीं पे उनसे मुलाकात भी की, वहीं पे वलीमा भी हुआ। और हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा जो हैं, यहाँ शादी हुई, निकाह पहले हो गया, रुख्सती इधर हो गई। अल्लाह की शान, ये अल्लाह की शान है, शादी उस जगह पर हुई, रहीं उस जगह पर और इंतकाल भी उसी जगह पर हुआ और आज कब्र मुबारक भी वहीं हैं। जो लोग मक्का से मदीना आते जाते हैं ना बाई रोड, तो मक्का से जब मदीना जाएं तो वो हमारे उल्टे हाथ पर आती है और जब मदीना से वापस आएं तो हमारे सीधे हाथ पर आती है। मुझे इसी तरीके से याद आ रहा है, ऑन द रोड है और सड़क जो है वहाँ थोड़ा सा कर्व हो जाती है, वो नज़र आता है सब टैक्सी वालों को, गाड़ी वालों को, सबका पता है। तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वहाँ बंदे को मौका मिले तो एक आदमी गाड़ी रोक कर जो है वो इसाले सवाब कर ले, सलाम कर ले, फिर आगे बढ़ जाए। तो ये कोई मुश्किल नहीं है, गाड़ी वाले गाड़ी थोड़ा ब्रेक लगा देते हैं या बहुत स्लो कर लेते हैं जो करीब रुकने के होती है, तो ये एक ऐसा मौका है कि आते जाते इंसान ये कर सकता है। नबी अलैहिस्सलाम ने उसके बाद यहाँ से कूच किया और एक सहाबी थे नबी अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम हज़रत अबू राफ़िअ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनको फिर अपनी ज़ौजा हज़रत मैमूना के पास नबी अलैहिस्सलाम ने छोड़ा और आप आगे मदीना की तरफ चले और ज़ुल्हज्जा के महीने में मदीना तय्यबा में दाखिल हो गए। यह उमरतुल क़ज़ा, एक अजीब वाक़िया हुआ। जिस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कूच करने का इरादा फरमाया कि अब मक्का से निकलकर मदीना चलते हैं, उसी वक्त नबी अलैहिस्सलाम के महबूब चचा सैयदुश्शुहदा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की छोटी बेटी थी, ग़ालिबन अम्मारा उनका नाम था, छोटी बच्ची, वो चचा चचा कहते हुए आगे, जैसे हम कहते हैं ना चाचू कहते हैं, कोई चचा कहते हैं, तो या आम चचा चचा कहते हुए करीब आ गए। छोटी बच्ची थी, बाप तो नहीं था, यतीम थी। जैसे ही देखा ना तो सहाबा के अंदर एक अजीब जज्बाती कैफियत हो गई। सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे बढ़े, उस बच्ची को अपनी गोद में लिया और कहा इसकी परवरिश मैं करूँगा, इसे मैं पालूँगा। हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो उनके भाई हैं, कह लेंगे नहीं, इस बच्ची की परवरिश मैं करूँगा, इसे मैं रखूँगा, इसकी सारी ज़िम्मेदारियाँ मैं पूरी करूँगा कि इसकी खाला मेरी बीवी है। इधर से एक तीसरे सहाबी आ गए, ज़ैद इब्न हारसा, वो कहने लगे जी इसकी परवरिश तो मैंने करनी है। और दलील ये दी कि भाई मैं चलो करीबी रिश्तेदार ना सही, मुसलमान तो हूँ ना, हज़रत हमज़ा का मैं दोस्त भी हूँ, इस्लामी भाई भी हूँ, तो मैं इस बच्चे की परवरिश करूँगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि तीन सहाबा में इस बारे में इख्तलाफ हो रहा है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जाफ़र तैयार करेंगे। क्यों? कि जाफ़र तैयार की जो बेगम हैं वो इस बच्ची की खाला हैं, खाला माँ के जगह हुआ करती है, वो ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकती है। तो ये वाक़िया हुआ, इस वाक़े में हमारे लिए क्या सबक है? हमारे माशरे में अगर ऐसा वाक़िया हो जाए, किसी बच्ची के बाप का इंतकाल हो जाए, तो हम में से कोई एक भी आगे नहीं बढ़ता कि इसको मैं संभालूँ। करीबी रिश्तेदारों में से कोई आगे नहीं बढ़ता। और एक अजीब बात है, कल किसी ने मसला पूछा कि जी अगर वालिद की ज़िंदगी में बेटे का इंतकाल हो जाए और बेटे की अपनी औलाद हो, तो शरण उसको विरासत तो अब नहीं मिलती, कई औलादें और भी हों, एक आदमी के चार या पांच बेटे हैं, एक का इंतकाल हो गया और जिसका इंतकाल हुआ तो आगे उसकी भी औलाद है, क्योंकि अब भाई वगैरह और मौजूद हैं, तो ये अकरब तो ना हुआ, ये तो आबाद हो गया, दूर वाला हो गया, तो अब पोते का हिस्सा तो विरासत में नहीं बनता। तो कहने लगी कि हम तो परेशान हो गए कि और भी कोई सबब ना बना, अब सगे ताया चचा ये घर से बेघर कर रहे हैं, धक्के दे के निकाल रहे हैं, चले जाओ यहाँ से। और हमारे माशरे में ये एक घर की बात नहीं है, घर घर यही हो रहा है। इसमें एक कसूर तो दादा का अपना है, जब उन्हें मालूम हो गया कि उनका बेटा इंतकाल कर चुका, बाकी और बेटे भी हैं, शरान ठीक है विरासत पोते तो नहीं पहुंचती, लेकिन इनका भी तो कोई अखलाकान शरण कोई फ़र्ज़ बनता है कि नहीं बनता, अपनी ज़िंदगी में उस पोते के लिए कुछ करके जाएं, उस बहू के लिए कुछ करें।
या वसीयत में एक सुलुस का हक़ तो है, उसमें से दें, और फिर जो बाकी चचा ताया हैं इनमें से भी तो किसी का इंतकाल हो सकता था ना, तो क्या उसका भाई भी उसके साथ ऐसे करते? तो इनकी भी ज़िम्मेदारी है। यतीम के बारे में कितनी रिवायात मौजूद हैं, बेहतरीन घर वो है जहाँ यतीम भी हो और उसके साथ अच्छा सलूक होता हो, और बदतरीन घर वो है जहाँ यतीम के साथ बुरा सलूक होता हो। और हमारे माशरे में ऐसे बदतरीन घर कसरत से मौजूद हैं कि सहाबा में आपस में इख्तलाफ किस बात पर हो रहा है, इस बच्ची को मैं पालूंगा, इसको मैं पालूंगा, तीसरा कहता है मैं पालूंगा, और हम जायज़ हक़ देने के लिए भी तैयार नहीं होते। एक और भी मैंने देखा हमारे मुशाहदे में, मेरे मुशाहदे में बात आई कि बहन भाई हैं, एक अच्छी ज़िंदगी गुजर रही है, किसी के साथ कोई हादसा हो जाए तो अब अपने बच्चों के साथ जो मामला होता है वो सगे बहन भाइयों के बच्चों के साथ नहीं होता, कि इसका बाप नहीं रहा तो इसके साथ वो मामला नहीं होता, उसको ज़कात सदक़ात ही से पालने की कोशिश कर रहे होते हैं। अपने बच्चे अच्छी जगह पढ़ रहे होते हैं, उनके बच्चे किसी हल्की जगह पढ़ रहे होते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं, तो ऐसी जगह जहाँ अफोर्डेबिलिटी का इशू हो पाए, वसाइल ना हो, लेकिन जहाँ अफोर्ड कर सकते हैं वहाँ भी ये चीज़ हमारे माशरे से ख़त्म हो गई। तो सहाबा कराम के अंदर ये आदत एक दूसरे का ख्याल करना, एक दूसरे की देखभाल करना, ये बहुत ज़्यादा थी। अल्लाह हमें भी इसकी तौफीक अता फ़रमाएँ। नबी अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ़ ले आए, उसके बाद एक सरिया पेश आया, अखरम इबन अबिल आउजा। माए ज़ुलहज्जा में नबी अलैहिस्सलाम ने 50 आदमियों को भेजा हज़रत अखरम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ बनू सलेम की तरफ। बनू सलेम जो है वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ कुछ तेज़ियाँ दिखा रहे थे और गड़बड़ करने की कोशिश कर रहे थे, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जाओ उनको इस्लाम की दावत भी दो, उन्हें समझाओ। ये गए इस्लाम की दावत दी, उन्होंने कहा हमें किसी इस्लाम की कोई ज़रूरत नहीं है, और उन्होंने सारे मुसलमानों को 50 के 50 मुसलमानों को शहीद कर दिया। सिर्फ अखरम बच गए, वो उनको समझ गए थे कि ये भी शहीद हो चुके हैं, इस हालत तक पहुंच गए थे तो नीम जान हो गए थे, तो उन्होंने मुर्दा समझ के छोड़ दिया। बाद में फिर ये दर तबीयत बहाल हुई तो नबी अलैहिस्सलाम के पास सफ़र की पहली तारीख 8 ज़ुलहज्जा में नबी अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे। तो 7 हिजरी के अंदर ये वाक़यात पेश आए, और 7 हिजरी में एक और वाक़या भी पेश आया, एक गज़वा पेश आया, गज़वा ज़ातुर रिक़ा, चीथड़ों वाली लड़ाई। इसमें पैदल चलने की वजह से मुजाहिदीन के पांव इतने फट गए कि एड़ियां छिल गईं और बास के नाखून भी गिर गए। सहाबा ने उनके ऊपर पट्टियां बांध लीं, चीथड़े बांध लिए, तो ज़ातुर रिक़ा ये बन गया। इस गज़वे की वजह क्या थी कि गतफ़ानी कबाइल जो थे ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो है वो हरकत में आने लगे थे और जमा हो रहे थे परेशान करने के लिए, तो नबी अलैहिस्सलाम ने उनको सबक सिखाने के लिए और उनको मरहूब करने के लिए ये सफ़र किया, और 400 सहाबा नबी अलैहिस्सलाम के साथ मौजूद थे। फिर और भी चंद हिजरी, चंद और सराया भी पेश आए। नबी अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ सहाबा को मुख्तलिफ जगह भेजा। एक सरिया गालिब इब्ने अब्दुल्ला लैसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये पेश आया। ये सफ़र 8 हिजरी में हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम ने इनको मकाम कुदैद की तरफ रवाना किया और एक जमात के साथ भेजा। वो वहाँ गए, खैर लड़ाई तो नहीं हुई लेकिन ये वापस आ गए, और रास्ते में जब काफिर इनके ऊपर हमला करने के लिए पीछे से आया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसी ज़ोरदार बारिश भेजी कि वो करीब ना आ सका, वो वादी के पीछे रह गए और ये वापस अपना सही सालम मदीना तैयबा पहुँच गए। तो इस तरह चंद छोटे छोटे गज़वात और छोटे छोटे सरिये पेश आए। उसके बाद एक बहुत बड़ा वाक़या 8 हिजरी में पेश आया, वह था खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम कबूल करना। बड़ा अजीब वाक़या है, मज़ेदार वाक़या है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान इबन तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अमर इबन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये तीनों इकट्ठे मुसलमान हुए। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों के अज़ीम सिपह सलार हैं, बहुत बड़े जर्नेल हैं। वो ख़ुद फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला ने मेरे दिल में खैर डाली और मेरे साथ रहमत और खैर का इरादा किया तो मेरे अंदर इस्लाम की मोहब्बत डाल दी। जिसके सीने में इस्लाम की मोहब्बत है यानी अल्लाह ने उसके दिल में खैर डाल दी,
और जो इस्लाम से नफ़रत और बुग़्ज़ रखता है ये खैर से बहुत दूर है। फरमाते हैं कि मेरे दिल में अल्लाह ताला ने इस्लाम की मोहब्बत डाल दी और मेरे दिल में ये ख्याल आया कि जब भी मैं नबी अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ लड़ता हूँ, बदर में गया, उहद में लड़ा और हुदैबिया में मैंने कोशिश की, कई जगह मैंने कोशिश की, तो मेरे दिल में बाद में ख़्याल आता था वापसी पर कि खालिद ये तू क्या कर रहा है, तुझे कोई फ़ायदा नहीं होने लगा। और बहरहाल ये मोहम्मद जो हैं सब पर गालिब आ ही जाएंगे, कहते हैं इस किस्म के ख्यालात आते। फिर कहते हैं ख्यालात को और ज़्यादा जो तस्दीक हुई वो ऐसे कि हुदैबिया के मौके पे मैंने देखा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ नमाज़ अदा कर रहे हैं, तो मैंने इरादा किया ये लोग नमाज़ पढ़ते रहे उन दौरान नमाज़ हमला कर दें इनके ऊपर, तो मैंने देखा कि नबी अलैहिस्सलाम को उस वक्त भी इत्तला हो गई और हम कुछ ना कर सके, सारे प्लान हमारे धरे के धरे रह गए। तो मेरे दिल में यकीन हो गया कि ये ऐसे हैं कि अल्लाह ताला की मदद इनके साथ है, इनको नहीं छेड़ा जा सकता, इनको नहीं हाथ लगाया जा सकता, कहते हैं इस किस्म के ख्यालात थे। और फिर जब सुलह हुदैबिया हुई और नबी अलैहिस्सलाम सुलह हुदैबिया करके वापस गए तो कुरैश की जो कुव्वत और धाक और दबदबा बैठ गया और फिर नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर शाह हबशा नजाशी ईमान ले आया, वो मुसलमान हो गया, इससे मुसलमानों की और ज़्यादा इज़्ज़त और शौकत में इजाफ़ा हुआ। तो अब मेरे दिल में ये ख़्याल आया कि मक्का में रहना तो ज़िल्लत है ना, तो अब ऐसा करता हूँ मैं ईसाई हो जाता हूँ और ईसाइयों के बादशाह के पास चला जाता हूँ, वहीं ज़िंदगी गुजारता हूँ, वहीं रहता हूँ। अब ये जो मक्का में हमें नाकामी मिल रही है तो चलो वहाँ एक मैं ज़िल्लत भरी ज़िंदगी ईसाई बन के गुजार लूँगा, यहाँ से चला जाता हूँ, छोड़ता हूँ दुनिया के मामला। फिर कहते हैं एकदम ख्याल आता कि ज़रा मैं कुछ और देखूँ आगे क्या होने वाला है, कुछ थोड़ा इंतज़ार कर लूँ। कहते हैं इसी कश्मकश में था मैं, इसी सोचों में था कि इतने में नबी अलैहिस्सलाम उमरतुल क़ज़ा के लिए मक्का मुकरमा तशरीफ़ ले आए। जैसे ही इत्तला मिली मैं तो मक्का छोड़ कर कहीं छुप गया कि जी ना मैं किसी को देखूँ ना कोई मुझे देखे। लेकिन मेरा भाई वलीद इबन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो चूँकि मुसलमान हो चुके थे और नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते थे, उन्होंने जब मैं आए तो मुझे तलाश किया, मैं ना मिला तो मेरे नाम में ख़त भेजा जिसमें ये लिखा था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसमें ये लिखा था कि खालिद मैंने इससे ज़्यादा कोई अजीब चीज़ देखी ही नहीं, तुम जैसा अक्लमंद साहिब राय समझदार आदमी इस्लाम जैसी पाकीज़ा दावत से दूर रहे, मेरी अकल में ये बात नहीं आती। और ये लिखा उसी के अंदर कि हुजूर ने भी पूछा था कि वलीद खालिद किधर है, ऐन अल खालिद ऐन खालिद खालिद किधर है, वो इतना समझदार आदमी वो कैसे इस्लाम को नहीं पहचान रहा। तो लिखा कि ये बात तो हमें समझ में नहीं आ रही कि तुम इतने समझदार आदमी इस्लाम से क्यों बेखबर हो। और कहा हुजूर ने मुझे कहा है कि अगर खालिद इस्लाम ले आए और दीन हक की मदद करे और बातिल के ख़िलाफ़ खड़ा हो तो हम उसको बेहतरीन मकाम देंगे और दूसरों के ऊपर मुकदम रखते। फिर आखिर में भाई ने वसीयत की, वलीद इब्ने वलीद ने हज़रत खालिद इब्ने वलीद को वसीयत की, कहा कि ए भाई जो तुमसे उम्दा मौके बड़े हाथ से निकल गए अभी कुछ वक्त है, आ जाओ कलमा पढ़ लो और पिछली गलतियों का कुछ मदावा हो जाए, कुछ तलाफ़ी हो जाए। हज़रत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब ये भाई का ख़त मिला ना तो वो खुश हो गए और उसमें उन्होंने कहने लगे कि मुझे दो बातों का बड़ा मज़ा आया, एक तो मेरे दिल के अंदर अल्लाह ने इस्लाम की मोहब्बत डाल दी और मक्का से हिजरत करने का शौक़ पैदा कर दिया, मैं उस सुरूर में था, और साथ नबी अलैहिस्सलाम के ये अल्फाज कि खालिद अगर आ जाए तो हम इसे दूसरों के ऊपर मुकदम रखेंगे, मकाम देंगे, ख्याल रखेंगे, तो मेरे दिल में और बात पैदा हो गई और इस्लाम की मोहब्बत मेरे दिल में आ गई। इसी दौरान मैंने ख्वाब देखा, ख्वाब मैंने देखा कि एक बहुत तंग सी जगह में हूँ, शहर है बड़ा तंग और उसमें कहत है, कुछ भी वसाइल नहीं है, तंगियां हैं, और अचानक मैं उस कहत ज़्यादा तंग जगह से निकलकर एक बहुत सरसब्ज और शादाब और कुशादा जगह में चला जाता हूँ जहाँ बहुत जो है वो ग्रीनरी है और बहुत कुशादगी है। मैं इस ख्वाब को जब देखता हूँ तो मेरे दिल में ये ख्याल पैदा होता है कि ख्वाब अल्लाह की तरफ से और इसी एतबार से है कि अब मुझे कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाना चाहिए। मैंने इस ख्वाब को बहुत ख़ास समझा और मैंने सोचा मदीना जाके हज़रत अबू बकर से इसकी ताबीर भी पूछूंगा। कहते हैं कि मैंने इरादा कर लिया, तो इरादा करने के बाद सोचा मैं अकेला क्यों जाऊं, ज़रा चंद लोगों से और भी तो मिलूं।
ये बहुत बावकार ख़ानदान के और बावकार शख्सियत थे और बहुत बहादुर थे। मक्का के अंदर भी इनका बड़ा नाम था। इन्होंने कहा मैं अकेला क्यों जाऊँ, तो मक्का के एक और सरदार हैं सफवान इब्न उमैया, उनके पास गए। कहा भाई कुरैश तो मगलूब हो गए, रुसवा हो गए, अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज़्ज़त दी है, अब मेरा दिल ये कर रहा है कि वो अरब और अजम पर गलबा पा रहे हैं, पा चुके हैं, पाने वाले हैं, हम जाएं और उनके हाथ पर मुसलमान हो जाएं, मोहम्मद को जो शर्फ़ मिलेगा तो हमारा भी तो वही शर्फ होगा, तो उनका शर्फ हमारा शर्फ होगा, तो हम चलते हैं उनका इत्तबा करते हैं, ये हमारे लिए बेहतर है। तो सफवान इब्न उमैया ने कहा मैं हरगिज़ नहीं जाने वाला, अगर सारी दुनिया भी उनका इत्तबा करे मैं अकेला रह जाऊंगा, मैं तब भी नहीं उनकी मानूंगा। कहते हैं कि मेरे दिल में ख्याल आया कि इसके बाप और भाई को कत्ल किया गया है, तो ये उस चक्कर में है, तो ये तो नहीं सुनने वाली बात। कहते हैं कि फिर मैं आगे इकरमा के पास गया, इकरमा इब्न अबी जहल के पास, और जाके इसी तरह दावत दी कि भाई हम चलते हैं वहाँ कलमा पढ़ लेते हैं और उनकी इज़्ज़त हमारी इज़्ज़त होगी, बहरहाल हैं तो कुरैशी और मक्का के, तो हम उधर चलते हैं, यहाँ रहने का क्या फ़ायदा। तो इकरमा इब्न अबी जहल ने भी बाद में तो मुसलमान हो गए थे, यही जवाब दिया कि खालिद क्या कहते हो, सारी दुनिया अगर उनका कलमा पढ़ ले और सिर्फ एक आदमी कोई बाकी रह जाए तो एक मैं हूँगा, मैं नहीं होने वाला। कहते हैं मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये भी बहुत सख्ती की बात कर रहे हैं, तो कहते हैं मेरे दिल में आए कि उस्मान इब्न तलहा से भी पूछ लूँ, जो मक्का मुकरमा की चाबी बरदार। फिर आया कि छोड़ो यार क्या पूछना, दो ने मना कर दिया तो आगे तो ये नहीं मानेंगे। फिर दिल में ख्याल पूछने में क्या हर्ज है, अकेले जो जाऊँ तो दो ही चले, पूछने में नुकसान तो कोई नहीं है ना, मैं तो अपना इरादा पक्का कर चुका हूँ, मुझे तो जाना ही है। चलो ये भी देखते, जो दाई होता है ना उसकी सिफात फिर ऐसे होती हैं, वो फिर लगा रहता है कोशिश में। ये आए, सारी बातचीत उनसे हो गई और उन्होंने मशवरे को कबूल किया, हाँ ठीक है भाई हम भी चल, मैं भी चलता हूँ मदीना। फिर उन्होंने आपस में तय किया कि मक्के से अकेले अकेले निकलेंगे, इकट्ठे नहीं निकलेंगे, इकट्ठे निकलेंगे तो ज़्यादा नज़रों में आएंगे, अकेले अकेले निकलते हैं। दूर एक मकाम तय किया कि भाई वहाँ मैं पहुँच जाऊँ तो आप इंतज़ार करना, आप पहुँच जाओ तो आप मेरा इंतज़ार करना। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने सारी बातें तय की और चल मक्का से चल पड़े। खालिद बिन वलीद कहते हैं कि मैं हसब वादा उस मकाम पर पहुँचा तो उस्मान इब्न तलहा मुझसे पहले पहुँच चुके थे। फिर हम फजर के वक्त सुबह के वक्त वहाँ से रवाना हुए और एक मकाम पर जब पहुँचे, हिदा उसका नाम है, तो हज़रत उमर इब्न आस से मुलाकात हुई। ये बहुत बड़े अक्लमंद और बहुत अच्छे समझदार लोगों में शामिल होते थे। वहाँ मुलाकात हुई, पूछा भाई कहाँ जा रहे हो, कहा मैं मदीना कलमा पढ़ने जा रहा हूँ। कहा हम भी जा रहे हैं, चलो भाई साथ ही चलते हैं। तो एक दूसरे को मरहबा कहा, खुशी हुई, ये अकेले चले थे, एक साथ मिल गए, एक को साथ लिया और एक रास्ते में साथ मिल गए। तो ये तीन लोग जो हैं कलमा पढ़ने के इरादे से मक्का से निकले मदीना के सफ़र पे। अब ये जब मदीना तैयबा पहुँचे हैं तो दाखिल होने के बाद एक मकाम हर्रा, वहाँ इन्होंने अपने ऊँटों से उतरे, सवारियों से उतरे और बैठे। इतने में नबी अलैहिस्सलाम को ख़बर किसी ने पहुँचा दी कि खालिद इब्न वलीद, उस्मान इब्न तलहा और अब अमर इब्न आस, ये तीनों के तीनों कलमा कबूल करने के लिए आ रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम बहुत खुश हो गए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मक्का ने अपने जिगर गोशों को तुम्हारी तरफ डाल दिया है, मक्का ने अपने जिगर गोशों को तुम्हारी तरफ फेंक दिया है। ये मक्का के जिगर थे, ये तीनों के तीनों अब इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे। खालिद कहते हैं कि मैंने बहुत उम्दा कपड़े पहने और तैयार हुआ और बड़े शौक़ के साथ, जैसे खुशबू लगाना, तेल लगाना, पूरी तैयारियाँ की और चल पड़ा नबी अलैहिस्सलाम की तरफ। रास्ते में मुझे मेरा भाई वलीद आके मिला, कहने लगा खालिद जल्दी चलो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे इंतज़ार में हैं, तुम लोगों का इंतज़ार हो रहा है, आ जाओ। कहते हैं कि हैं हमें और शौक़ बढ़ गया कि हुजूर हमारे इंतज़ार में हैं, और उन्होंने खालिद के भाई वलीद ने कहा कि हुजूर बहुत खुश है, तुम्हारे इंतज़ार में भी हैं, शौक़ और ख़ुशी से तुम्हारा इंतज़ार भी कर रहे हैं, आ जाओ जल्दी आओ। कहते हैं कि जैसे ही मैंने सुना मेरा शौक़ और बढ़ गया, नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा चेहरा देखकर मुस्कुराए, मैं दूर था, मैंने देखा आप दूर से मुझे देख के मुस्कुराने लगे, जब तक मैं करीब ना आ गया आपको देखता भी रहा और आप मुस्कुराते ही रहे। मैंने करीब होकर फिर सलाम किया, या रसूल अल्लाह कहा, और सलाम के बाद मैंने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका अब्दुहु व रसूलुहु, कि आपके ऊपर मैं ईमान ले आया, गवाही दी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया करीब हो जाओ, और फिर फरमाया
अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी, तमाम तारीफ़ उस ज़ात पाक के लिए है जिसने तुम्हें इस्लाम की तौफीक दी। मैं देखता था, सोचता था तुम्हें इतनी अकल अल्लाह ने दी, समझदार आदमी हो, और जो उम्मीद थी कि तुम्हारी ये अकल और समझदारी तुम्हें ज़रूर खैर और भलाई की तरफ ले के चलेगी। हज़रत खालिद कहते हैं, यहाँ तक बात हो गई, इस्लाम कबूल कर लिया। कहने लगे, या रसूल अल्लाह, आज तक बड़े बड़े मौक़ों पर ना मैं आपके ख़िलाफ़ आके लड़ा हूँ, इस्लाम के ख़िलाफ़ लड़ा हूँ, कुफर की हिमायत में लड़ा हूँ, आप दुआ फरमा दीजिए अल्लाह मेरे इन गुनाहों को माफ़ कर दे। उहद में भी यही आए थे ना, 200 सवारों को लेकर, बाकी लोग जब माल गनीमत जमा कर रहे थे कि एक पहाड़ी के ऊपर 50 लोग खड़े हुए थे, तो खालिद में वलीद नहीं तो देखा था, तो वहाँ से हमला किया, मुसलमानों को बड़ा नुकसान हुआ, हज़रत हमज़ा भी शहीद हुए। अब वो सारी बातें उनको याद आ रही थी कि कहाँ कहाँ मैं मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ता रहा हूँ, और कोई कसर नहीं छोड़ी थी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब तक मुसलमान नहीं हुए थे, मुसलमानों के ख़िलाफ़ किसी किस्म की कोई कसर नहीं छोड़ी थी, किसी भी महाज पे जो कुछ वो कर सकते थे किया था। अब नबी अलैहि सलाम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह दुआ कर दीजिए अल्लाह मेरे उन गुनाहों को माफ़ फरमा दे। हुज़ूर ने फरमाया कि इस्लाम पिछले तमाम गुनाहों को मिटा देता है। उन्होंने फिर दरख्वास्त की, ख़ास तौर से दरख्वास्त की कि नहीं, बड़े बड़े काम से आप ज़रा ज़रूर मेरे लिए दुआ ज़रूर कर दें, अल्लाह मुझे माफ़ फरमाएं। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने ख़ास उनका नाम लेके दुआ की, अल्लाह तो खालिद इब्ने वलीद की उन तमाम ख़ताओं को माफ़ कर दे जो खालिद ने खुदा ताला की राह से रोकने के लिए की हैं, किसी भी किस्म की थी, अस्करी थी या कैसी भी थी, सबको माफ़ कर दें। हज़रत खालिद कहते हैं कि फिर इस दुआ के बाद मुझे इत्मीनान हुआ। कहते हैं कि मेरे बाद उस्मान इब्ने तलहा आए, उन्होंने कलमा पढ़ा और कबूल कर लिया इस्लाम, और उनके बाद अमर इब्न आस रज़ी अल्लाह तआला आए। अमर इब्न आस कहते हैं कि जब मैं बैठा तो शर्मिंदा, मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे, सर झुका हुआ, और कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं क्या ना करूं। बड़ी मुश्किल से मैंने जो है ना ये बात की कि बस आप दुआ कर दें अल्लाह ताला मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दें। शर्मिंदगी और निदामत इतनी थी, आँख उठा कर मैं देख नहीं सकता था, और कहा कि मैं आपसे इस शर्त के ऊपर बैत होता हूँ, इस शर्त के ऊपर इस्लाम लाना चाहता हूँ कि मेरे पिछले गुनाह माफ़ हो जाएं। कहते हैं कि उस वक्त मेरे दिल में ये ख्याल तो आया कि पिछले गुनाहों की माफ़ी की शर्त रख दूँ, ये ख्याल भी काश आ जाता कि अगलों की भी रख देता कि पिछले भी माफ़ हो जाएं और अगले भी माफ़ हो जाएं। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि ये मैं इस शर्त पर कलमा पढ़ता हूँ कि मेरे पिछले माफ़ हो जाएं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस्लाम इन तमाम गुनाहों को मुनहदिम कर देता है जो इस्लाम से पहले कुफर की हालत में किए गए थे, इसी तरह हिजरत जो अल्लाह के लिए की जाए वो भी पिछले सारे गुनाहों को माफ़ कर देती है। उमर इब्न आस कहते हैं कि हम तीनों इस्लाम ले आए, और कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम खा के फरमाया कि जब से हम मुसलमान हुए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा हमें मुकद्दम रखा, हमें औरों के ऊपर फोकियत दी, और हमें इज़्ज़त दी, और हमें बहुत ज़्यादा एहतराम और एक प्रोटोकॉल अता फरमाया कि बहरहाल मक्का के जिगर गोशे थे, आम लोग तो न थे, और फिर इन लोगों ने बाद में बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए। यह हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सलाम का वाक़िया था। फिर 8 हिजरी में एक गज़वा पेश आया, गज़वा मौता। उसकी भी बड़ी अजीब व गरीब तफसीलात हैं जमादी उला में। मौता एक जगह का नाम है जो मुल्क के शाम में बलका मकाम के इलाक़े में है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के बादशाहों को जब इस्लाम लाने की दावत के खतूत लिखे तो एक बादशाह था बुसरा का, उसका नाम था शर्जील इब्न अमर गस्सानी, उसको भी एक ख़त रवाना किया, और एक सहाबी थे हारिस इब्न उमैर रज़ी अल्लाह तआला उनको ख़त दे के भेजा। शर्जील इब्न अमर गस्सानी को जब वो ख़त मिला ना, उसको तो ऐसा गुस्सा आया, आप आग से पारा पारा हो गया। और कासिद जिनको कत्ल करना उसूलों में नहीं होता, कासिद की अपनी एक इज़्ज़त होती है, दुश्मन ही का क्यों ना हो, एक सफ़ीर आया ना तो सफ़ीर को कत्ल नहीं किया जाता, तो उसने उनको भी शहीद करवा दिया। और उसके बाद एक ज़बरदस्त जंग की तैयारी की, कौन होते हैं ये हमें बात करने वाले, और उसने 1,00,000 लोगों को जमा कर लिया, 1,00,000 लड़ने वाले लोगों को जमा कर लिया। उधर से उसने हरकुल को भी कहा, कैसर रूम को,
कि मुसलमानों का ये मसला बढ़ता जा रहा है, इनको ठीक करना है, तो हरकल कैसर रूम ने भी 1 लाख लोग भेजे। बाद रिवायत में ख़ुद भी आया बाद में कि किसी अपने मोहतमद को भेजा। बहरहाल मुसलमानों के लिए 2 लाख का लश्कर तैयार हो गया, जिनके पास असलहा भी था और सारा कुछ। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि कैसर रूम जो है ना, ये भी मुसलमानों की तरफ आगे बढ़ने लगा है और ये तैयारियां शुरू हो गईं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने भी यहाँ पे क्या किया, एक लश्कर तैयार किया इन लोगों से लड़ने के लिए। इस गज़वे का नाम है गज़वे मौता। किसी को मालूम है कि मुसलमानों की तादाद 2 लाख के मुकाबले में कितनी थी? 3,000। वैसे बताऊं क्या हुआ, ये एक लम्हा और इंतज़ार करते तो मैं कहने लगा था इनाम दूंगा जैसे हमेशा कहता हूं। अब इन्होंने पहले ही कह दिया तो इनाम तो नहीं मिलने लगा ना, मैंने तो नहीं कहा इनाम देने का, क्या ख्याल है? पिछली दफ़ा भी किसी को इनाम किसी बात पे दिया था तो बयान के बाद 1,000 रुपये उनको दिए, मेरे पैसे बच गए, चंद लम्हों की जो है ना वो बात रह गई। तो कभी ऐसा भी होना चाहिए या दे दें, दे दें, अच्छा फिर 500 रुपये देंगे और 1,000 नहीं देंगे, ठीक है ना भाई, हर तरह की चीज़ होती है ना, तो सारे काम होने चाहिए। बहरहाल कारोबारी आदमी तो ना, जहाँ फ़ायदा हो तो फ़ायदा उठाना चाहिए ना। अच्छा जी, वो जो 1,000 रुपये थे ना, वो एक मुश्किल सवाल था। अच्छा खैर, 2 लाख लोग वहाँ पे, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3,000 लोगों का, सहाबा कराम का लश्कर जमा किया। और ये कैसर कौन? उस वक्त की बहुत बड़ी सुपर पावर, उसके ख़िलाफ़। सहाबा कराम की आज़मत को देखें, सहाबा कराम के मुकाम को देखें। खैर, जिस वक्त ये मदीना से चले थे उस वक्त इनको 2 लाख की इतला ना थी, इनको इतला थी शर्जील की, हरकुल की मदद की इतला इनको यहाँ ना थी, वो आगे जाके हुई। लेकिन 1 लाख भी लगा लें तो 3,000 के मुकाबले में 1 लाख कोई रेशो नहीं बनती, और 2 लाख की रेशो और भी नहीं बनती। खैर, नबी अलैहिस्सलाम ने यहाँ क्या किया, एक अजीब कलमा इरशाद फरमाया। फरमाया ज़ैद इब्न हारसा इस लश्कर के अमीर हैं, और अगर ये शहीद हो जाए तो जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला को अमीर बनाया जाए, और अगर वो शहीद हो जाए तो फिर किन को बताए जी, और बताएं जी, अब्दुल्ला इब्न रवाहा। हाँ जी, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ज़ैद इब्न हारसा जो हैं लश्कर के अमीर हैं, अगर ये शहीद हो जाएं तो हज़रत जाफ़र तैयार का अमीर बनाए जाएंगे, और वो भी शहीद हो जाएं तो अब्दुल्ला इब्न अबी रवाहा रज़ी अल्लाह को जो है ना वो अमीर बना लिया जाए मुसलमानों का, और अगर वो भी शहीद हो जाएं तो मुसलमान जिसको चाहे अपना अमीर बना। ये पहला मौका था कि नबी अलैहिस्सलाम ने एक के बाद दूसरे और तीसरे का नाम लिया, वरना इससे पहले हमेशा एक ही का नाम लिया। ये पहला मौका था, और इसमें कई बातें थीं। एक बात तो ये थी कि जैसे ही नबी अलैहिस्सलाम ने तीनों का नाम लिया, मौजूद जो लोग थे जिनके सामने नाम लिया गया, उन सबको यकीन हो गया ये तीनों तो ज़रूर शहीद होंगे, ये तीनों तो ज़रूर शहादत का मकाम लेंगे, कि ज़ुबान नबूवत से बात निकल गई है तो ये तो शहीद होंगे। एक और मामला भी पेश आया, ये तीन लोग कौन हैं? ज़ैद इब्न हारसा नबी अलैहिस्सलाम के आज़ाद करदा ग़ुलाम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला, जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला, दोनों सगे भाई हैं, नबी अलैहिस्सलाम के चचाज़ाद हैं, कुरैशी भी हैं, हाशमी भी हैं, सैयद भी हैं, सब कुछ मतलब हसब नसब महाजरीन में से, बड़े महाजरीन में से हैं, सारी चीज़ें मौजूद। लेकिन आपने अमीर किसको बनाया? ज़ैद इब्न हारसा को। ये क्या था? ये तरबियत भी थी, और ये इस्लाम की एक मुसावात कि अगर कोई आदमी मेरिट के ऊपर है, कोई आदमी अहलियत रखता है, तो फिर उसको उस जो है ना हक देना चाहिए और उसको देखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर कोई आदमी मेरिट के ऊपर भी हो, एक आदमी के अंदर इस्तेदाद भी हो, और बस ये क्योंकि इस इलाके का नहीं है, इसका डोमिसाइल वहाँ का है, जितना मर्ज़ी अच्छा हो, हमारा एक निकम्मा है, इसको ज़रूर आगे रखना है, तो ये शरीयत का उसूल नहीं है। एक आदमी के अंदर नेकी है, तकवा है, इखलास है, लिल्लाहियत है, और जो जॉब दी जा रही है, जो काम दिया जा रहा है, उसको पूरा करने की सारी इस्तेदाद मौजूद है।
कैपेसिटी भी है, कैपेबिलिटी भी है, सारा कुछ मौजूद है, तो फिर उसका हक बनता है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने यह पैगाम दिया, लोगों ने बातें भी की, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने उन सारी बातों को नज़रअंदाज फरमाया और इनको जो है ना लश्कर का अमीर बना के भेजा, और एक सफ़ेद झंडा ज़ैद इब्ने हारसा को दिया और कहा कि पहले तो वहाँ जाना जहाँ हारिस इब्ने उमर शहीद हुए, और वहाँ जाके लोगों को इस्लाम की दावत देना। क्या लड़ना तो हमारा काम नहीं है, अगर वो लोग इस्लाम कबूल कर लें तो हमारे भाई हैं, कोई मसला नहीं है। हाँ, अगर वो इस्लाम कबूल ना करें, बात ना माने, तो फिर क़िताल करना। फिर नबी अलैहिस्सलाम एक मकाम सनीयतुल वदा मस्जिद नबी शरीफ से कई किलोमीटर दूर, आप इस लश्कर को वहाँ तक रवाना करने के लिए गए और पैदल गए और लोगों को वहाँ जाके तकवा की नसीहत फरमाई, वसीयत फरमाई, और उनको फिर रवाना किया दुआओं के साथ, और उन लोगों ने भी दुआओं के लिए दरख्वास्त की, और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर हाल में तकवा और परहेज़गारी को मलहूज़ खातिर रखें, अपने साथियों की मदद करें, अल्लाह की राह में अल्लाह के नाम पर जो अल्लाह के दुश्मन हैं, जो क़िताल करने आए, उनके साथ क़िताल करें, किसी से ख़यानत ना करें, किसी बच्चा या किसी औरत या किसी बूढ़े को कत्ल ना करें। तो इस तरीके से नबी अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को वसीयत की। अच्छा, तिर्मिज़ी शरीफ की एक रिवायत है जो हमारे तबलीगी अहबाब बहुत कसरत से जगह जगह बयान फरमाते हैं, वो इसी ग़ज़वा मौता से मुतालिक है। नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को रवाना कर दिया, जुमे का दिन था, नबी अलैहिस्सलाम ने मस्जिद नबी शरीफ में नमाज जुमा पढ़ाई, पीछे सहाबा ने पढ़ी। जुमे के बाद देखा अब्दुल्ला इब्ने अबी रवाहा मौजूद, पूछा भाई आप क्यों नहीं गए, क्या हुआ? कहा या रसूल, मेरा दिल किया कि आज, क्योंकि उन्हें अंदाज़ा तो था कि शहादत अब मिलनी है, ज़ुबान नबूवत से जो फरमान हो चुका है, कि चलो मैं आपके पीछे ज़रा कुछ थोड़ा सा और वक्त गुजार लूँ, एक नमाज, नमाज जुम्मा जैसी अजीम इबादत आपके पीछे कर लूँ, वो भी मस्जिद नबी शरीफ में आपकी मौजूदगी में, फिर तो दोबारा मिले ना मिले तो इसको मैं हासिल कर लूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सारी दुनिया में जो कुछ माल और दौलत है सब भी खर्च कर दोगे ना, ये ताखीर के सवाब को नहीं पा सकते। हुक्म दिया गया था, आप चंद घंटे आपने ताखीर कर दी, इसमें जो सवाब मिलना था ना, अब सारी ज़मीन के दौलत खर्च कर दो, सोना खर्च कर दो, उस सवाब को नहीं पा सकते। ये क्या है, एक मैसेज है। हर काम करने का एक वक्त होता है, टाइम मैनेजमेंट अल्लाह ताला ने मुसलमान को सिखाई है। नमाज़ें इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीना किताबा मौकूता, हर नमाज उसके अपने वक्त में पढ़ना, उसका जो सवाब है कज़ा आप ज़िंदगी भर करते रहे नहीं पहुंच सकते। रमज़ान का रोज़ा रखना, उसका जो सवाब है, अगर किसी शख्स ने रमज़ान का रोज़ा नहीं रखा बिला उज़र, कोई वजह नहीं थी, कज़ा कर दिया और वो सारी ज़िंदगी रोज़ा रखता रहे, उस एक रोज़े के सवाब को नहीं पहुँच सकता। 10 साल क्या, 50 साल रोज़ा रखे गैर रमज़ान का, कि एक रमज़ान के रोज़े की जो सवाब की कमी रह गई है मैं उसको पूरा कर लूँ, वो कभी पूरी नहीं हो सकती। तो हर काम को उसके वक्त के ऊपर करना, ये शरीयत ने हमें सिखाया। बाद में करना, अपनी मर्ज़ी से करना, ये बातें और होती हैं, और शरीयत के हुक्म को सामने रख कर उसके ऊपर फौरन आगे बढ़ना और फौरन अमल को कर लेना, इसका मुकाबला कोई नहीं हो सकता। तो यहाँ से ये बात बहुत अच्छे तरीके से समझ आती है कि हाल के अमर को पहचानना, इस वक्त मेरा रब मुझसे क्या चाहता है, और वो काम कर देना। ज़िंदगी मुसलमान की है ही इतनी सी बस, कि इस वक्त मेरा रब मुझसे क्या चाहता है, जो वो चाहता है बस मुझे वो करना है। इसे कहते हैं हाल के अमर को पहचानना, इस वक्त अपने रब के हुक्म को पहचानना, वो क्या कहता है। मुसलमान की ज़िंदगी बस इतनी है कि इस वक्त मेरा रब मुझसे क्या चाहता है, बस हमने वो पूरा कर दिया, हम कामयाब हो गए। तो नबी अलैहिस्सलाम ने ये मैसेज दे दिया कि वक्त के ऊपर काम करना, इसकी कीमत कुछ और होती है, बाद में तो फिर वो बात नहीं रहती, काम बेशक हो जाए। और इसी मौके पर अब्दुल्लाह इब्ने रवाहा का भी एक वाक़या इस तरह से आता है कि ये सफ़र में थे तो रो पड़े, किसी ने पूछा आप क्यों रोते हो, कहने लगे आगाह हो जाओ ना, मुझे तुम्हारी दुनिया से मोहब्बत है ना और कोई ऐसी बात, लेकिन मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान मजीद की आयत सुनी है। ये सहाबी की बात सुने, व इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा कान अला रब्बिका हतमम मक़ज़िया,
मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आयत सुनी है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम में से हर एक ने पुले सिरात से गुज़रना है, पुले सिरात से गुज़रना है और गुज़र वही सकेगा। सुम्म नुनज्जिल्लज़ीन तक़ौ व नज़रुज़्ज़ालिमीन फ़ीहा जिसिया, जो मुत्तकी होंगे वो गुज़र जाएंगे और जो गुनाहगार होंगे वो नीचे गिर जाएंगे। नीचे कहाँ गिरेंगे? ये पुले सिरात ऐन जहन्नम के ऊपर है, नीचे आग जल रही है, ऊपर पुल है, जो क्रॉस कर गया जन्नत, जो रह गया गिर गया वो जहन्नम में। तो सहाबी रसूल जिहाद के लिए जा रहे हैं, फरमा रहे हैं कि अल्लाह के नज़दीक ये बात तय हो चुकी, हर एक ने पुले सिरात के ऊपर से गुज़रना है। मुझे नहीं पता मैं क्रॉस कर सकूँगा कि जहन्नम में गिर जाऊँगा, इसलिए रो रहा हूँ। हमें तो कभी पुले सिरात ने नहीं रुलाया, हमें तो कभी आखिरत के किसी ख्याल ने नहीं रुलाया, लेकिन सहाबा का नाम रोया करते थे। जब ये लोग आगे चले तो एक मकाम पे जब हुए, करीब पहुँचे मकाम बलका के करीब, जब ये पहुँचे मुसलमानों का लश्कर जो है वहाँ पहुँचा शाम में, तो आपस में मशवरा हुआ और उनको इत्तला मिली कि शरजेल का 1 लाख और 1 लाख हरकुल का 2 लाख का लश्कर तैयार है, क्या किया जाए। आपस में राय हुई तो एक राय यह आई यहाँ रुकना चाहिए, हमें इस हाल की इत्तला नबी अलैहिस्सलाम को देनी चाहिए और फिर उसके बाद जैसा वो हुक्म फरमाएं, वो कहें वापस आ जाओ, वो कहें आगे बढ़ जाओ, वो और लोगों को भेजें, तो हम वहाँ से राय लेते हैं। इस तरह की एक जब राय आई ना तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने रवाहा खड़े हो गए, कहने लगे ऐ कौम खुदा की कसम जिस बात को तुम बुरा समझ रहे हो, अरे आगे तो शहादत है जिसकी तलाश में तुम निकले हो। काफिरों से कभी मुसलमानों ने तादाद और इसलहे की बुनियाद पर कभी लड़ाई? हमारा लड़ा तो सिर्फ अल्लाह के लिए, इस्लाम की वजह से है, जिससे अल्लाह ने हमें इज़्ज़त दी, इस्लाम की वजह से हमें इज़्ज़त मिली। बस उठो और चलो, 2 भलाइयों में से 1 ज़रूर हासिल होगी, 2 भलाइयों में से 1 ज़रूर मिलेगी, या तो काफिरों पे गलबा मिल जाएगा, गाजी बन जाओगे, या शहीद हो जाओगे। और शहादत तो तमन्ना है, डरना किस बात का, वापसी का पूछना क्या, मशवरा क्या, बढ़ो आगे। जैसे ही उन्होंने ये बात कही, लोगों ने कहा अब्दुल्लाह इब्ने रवाहा ने सच कहा और हम बिल्कुल लड़ने के लिए तैयार हैं, जान जाएगी देंगे, पता हो गई तो गाजी और शिकस्त हो गई तो शहीद, दोनों सूरतों में कामयाबी ही कामयाबी है, मुसलमान का तो नुकसान ही कहीं नहीं। अब ये लोग इतने आज़म के साथ बढ़े, अब इधर 3,000 का लश्कर है, उधर 2 लाख का लश्कर है, लड़ाई शुरू हो गई। तो ज़ैद इब्ने हारिसा रज़ी अल्लाह तआला बहुत जिगरे के साथ लड़े और बहुत लड़ाई शुरू हुई, लेकिन उधर तादाद ज़्यादा थी और लड़ते लड़ते ये शहीद हो गए और आलम हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह उनके हाथ में आ गया। अब इन्होंने लड़ना शुरू किया तो ये भी पूरे जिगरे के साथ लड़े और घोड़ा ज़ख्मी हो गया तो घोड़े से उतर गए और उसके बाद अपने घोड़े को अपने ही तलवार से मारा और उसके बाद जो है वो लड़ना शुरू कर दिया, हत्ता कि उनका एक बाजू काट दिया गया, उन्होंने बाएं बाजू में आलम को संभाल लिया, फिर बायां बाजू काट दिया गया, उन्होंने गोद में आलम को संभाल लिया और लड़ते रहे, हत्ता के काफिरों ने उनके ऊपर मज़ीद वार किए। बाद में मालूम ये हुआ कि 90 जख्म तीर और तलवार के उन्हें सिर्फ इस जिहाद में लगे, इस मौके पे लगे, और सारे सीने पे थे, फ्रंट पे थे, जिस्म के अगले बॉडी पे, पीछे से कोई भी नहीं था। फिर काफिरों ने उनको जो है वो शहीद कर दिया और उसके बाद जो मुसलमानों का जो झंडा था वह अब्दुल्लाह इब्न अबी रवाहा रज़ी अल्लाह तआला के हाथ में आ गया। वो घोड़े पर सवार थे, चंद लम्हों के लिए थोड़ा सा उनको तरद्दुद हुआ कि आगे बढ़ूँ कि ना बढ़ूँ, कि पहले भी शहीद हो गए, दूसरे भी शहीद हो गए। मामूली सा चंद लम्हों का, मिनट का नहीं, चंद लम्हों का एक तरद्दुद हुआ और उस तरद्दुद को उन्होंने फौरी तौर पर तोड़ा और घोड़े से उतर कर जो है ना फिर उन्होंने जिहाद करना शुरू किया, हत्ता के ये भी शहीद हो गए। इनको शहादत से पहले एक साथी ने ना गोश्त की एक हड्डी दी, एक गोश्त दिया जिसमें हड्डी भी लगी हुई थी और कहा कि थोड़ा सा चूस लो कि थोड़ी सी कुव्वत आ जाए, कई दिन से आप भूखे हैं, फाके के ऊपर हैं। उन्होंने वो हड्डी ले ली, उसको चूसा और चूसने के फौरन बाद ही फेंक दिया, कहने लगे लोग जिहाद कर रहे हैं और मैं इधर खाने पीने में दुनिया में मशगूल हूँ। कई दिन के बाद वो मिली थी और उसको भी उन्होंने फिर फेंक दिया और तलवार ली और जाके जाके शहीद हो गए। जब ये शहीद हो गए तो फिर इस्लाम का झंडा था, सहाबी है साबित इब्ने अकरम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, फौरन उन्होंने हाथ में लिया और लोगों से कहा ए ग्रो मुस्लिमीन,
हमारे तीनों अमीर जो नबी अलैहिस्सलाम ने मुकर्रर किए थे शहीद हो चुके, अब बताओ कौन अमीर है, किसको झंडा दिया जाए। लोगों ने कहा आप ही बन जाएं। उनका नहीं, मैं नहीं बनता, मैं इसका अपने आप को अहल नहीं पा रहा, मेरी राय है कि खालिद इब्ने वलीद मौजूद हैं, उनको बना दिया जाए। सब लोगों ने कहा हाँ हाँ ठीक है, उनको बना दिया जाए। तो इस हंगामी हालत में फौरी तौर पर खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अमीर बना दिया गया। वो अमीर बनने में थोड़ा झिझके कि नहीं ज़रूरत मुझे ना बनाओ, लेकिन जब सब लोगों ने कहा तो फौरी तौर पर अमीर बन गए और बड़ी शजाअत और मर्दानगी के साथ काफिरों से मुकाबला किया। सही बुखारी में ख़ुद हज़रत खालिद बिन वलीद से रिवायत मौजूद है, कहते हैं कि ग़ज़वा मौता में लड़ते लड़ते 9 तलवारें मेरी टूटी, एक बाकी रही, 9 तलवारें जो हैं मेरी टूटी। अब ये जनाब सारा दिन गुजर गया और उस ज़माने का कानून ये था कि रात को जंग नहीं होती थी, लोग अपने ज़ख्मी और अपने मकतूल और शहदा को उठाते और बाकी मामलात करते और अगले दिन सुबह दोबारा लड़ाई होती। ये उस वक्त अखलाकियात नहीं, एक तरीक़े का SOP से लड़ाइयों के। तो मगरिब का करीब वक्त आ गया तो वो अपने पीछे चले गए, अपने पीछे चले गए। अब अगले दिन हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला ने एक बड़ा कमाल का, बड़ा अजीब काम किया। जो लोग आगे थे उनको पीछे कर दिया, जो दाएँ थे उनको बाएँ कर दिया, और दुश्मन के लोग वही थे, वो उसी तरतीब से सुबह अगले दिन आए। अब उन्होंने सामने देखा कि ये तो वो बंदे नहीं, क्योंकि ये कल उस साइड पे थे। इधर वालों ने देखा कि ये वो बंदे नहीं हैं, कि ये कल तो गुज़िश्ता दिन इधर साइड पे थे। तो पूरी लश्कर की जब तरतीब बदल गई, लोगों ने देखा कि ये तो सामने वाले लोग नहीं हैं जिनसे हम कल सारा दिन लड़ते रहे, लगता है कि हाँ इनको को मदद आ गई है, पीछे से मदीना से कोई फ़ौज आ गई। बस इसी बात का उनके ऊपर ऐसा रौब पड़ा और उसके बाद खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला ने इस अंदाज से हमला किया, लश्कर को अपने इस अंदाज से सेट किया कि ज़बरदस्त किस्म का हमला हुआ। उस हमले में वो लोग पसपा हो गए, पीछे होने लगे, डरने लगे, पीछे आने लगे। जब वो पीछे मैदान छोड़ के भागने लगे ना, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तमाम सहाबा को कहा कि ठीक है, हमारा मकसद पूरा हो गया, अब वापस चलो। आम तौर से उसूल उस ज़माने में ये होता था, जो फ़ातह होता था वो दूसरे के पीछे भागता, ताकुब करता, दूर तक पहुँचाता, माल गनीमत को जमा करता, ये सब कुछ होता था। लेकिन खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस मौके की नज़ाकत को महसूस करते हुए, आप अमीर थे, आपने फरमाया ना ताकुब करना है ना कोई चीज़ उठानी है, चलो वापस। तो वो अपने पूरे लश्कर को, 12 सहाबा तो शहीद हुए इसमें 12 मुसलमान, लेकिन बाकी पूरे लश्कर को इंतहाई हिफाजत के साथ और खैर के साथ मदीना तैयबा ले आए। इधर तो सहाबा के नाम लड़ रहे थे, उधर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी कुदरत कामिला से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सारे हिजाबात को उठा दिया और पूरा गज़वा जो मैदान था, पूरा गज़वा जो है नबी अलैहिस्सलाम के, पूरा मैदान है जंग, आपके सामने पेश कर दिया। और नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को जमा भी किया और सहाबा जमा हो गए, आप मेंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए और आपने मैदान की कारगुजारी सारी जो है ना, लाइव ट्रांसमिशन जिसे हम कहते हैं ना, तो डायरेक्ट आपने आप बताना शुरू कर दिया। फरमाया कि जैद ने इस्लाम का झंडा अपने हाथों से लिया, हाथों में लिया, काफिरों से खूब किताल किया, यहाँ तक के शहीद हुए और जन्नत में दाखिल हो गए। और जैद के बाद जाफ़र ने इस्लाम का झंडा हाथ में लिया और आदा अल्लाह से खूब लड़े, यहाँ तक के शहीद हुए और वो जन्नत में फरिश्तों के साथ, 2 बाजुओं के साथ हवाओं में उड़ते हैं। जाफ़र तैयार इसलिए उनको कहा जाता है, ज़ुलजनाहैन, 2 बाजुओं वाले उनका लकब है कि वो लड़ते हैं। फिर फरमाया इसके बाद अल्लाह इब्न रवाहा ने इस्लाम का झंडा पकड़ा, नबी अलैहिस्सलाम फिर खामोश हो गए। सहाबा ये देखकर परेशान हुए कि नबी अलैहिस्सलाम खामोश क्यों हो गए, कि शायद उनसे कोई गलती हो गई, कोई ऐसी बात हो गई। तो नबी अलैहिस्सलाम थोड़ी देर खामोश रहने के बाद फरमाने लगे, अब्दुल्ला इब्न अबी रवाहा ने भी खूब जिहाद किया, किताल किया और शहीद हुए, ये तीनों के तीनों जन्नत में उठा लिए गए और ये जन्नत के तख्त के ऊपर बैठे हुए हैं। नबी अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू भी थे। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब्दुल्ला इब्न रवाहा को मुकाबले के वक्त थोड़ा सा तरद्दुद जो पेश आया था, ज़रा सा जो पसो पेश हुआ था चंद लम्हात का, उसकी वजह से मैं अब्दुल्ला इब्न रवाहा का तख्त हिलता हुआ देखता हूँ। फिर आपने फरमाया कि एक और रिवायत में आता है कि अब्दुल्ला इब्न अबी रवाहा जन्नत में ज़रा रुकते रुकते दाखिल हुए। ये सुनकर अंसार को रंज हुआ, पूछा या रसूल्ला क्या वजह बनी? फरमाया कि जिस अब्दुल्ला इब्न रवाहा को मैदान कारजार में ज़ख़म लगे तो थोड़ा सा वो सुस्त हो गए थे, इस सुस्ती की वजह से
वो ये महसूस हुआ, ये उनके साथ ये मामला हुआ, लेकिन फौरी तौर पर उन्होंने उस हिस्से का इलाज किया और हिम्मत के साथ शुजात से लड़े, यहाँ तक के शहीद हो गए और जन्नत में दाखिल हो गए। नबी अलैहिस्सलाम ये सुना भी रहे थे और आंसुओं में आँखों में आंसू भी थे। फिर फरमाया कि अल्लाह ताला ने जो अल्लाह ताला की तलवारों में से एक तलवार है, फिर मुसलमानों ने अपना आलम उसको दे दिया, यानी खालिद इब्ने वलीद को दे दिया। फिर आपने फरमाया ऐ अल्लाह, खालिद तेरी तलवारों में से एक तलवार है, बस तू ही इसकी मदद फरमाएगा। बस उसी रोज़ से खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सैफुल्लाह के नाम से लक़ब से मशहूर हो गए। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब खालिद इब्ने वलीद को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुर्तदीन के क़िताल के लिए भेजा था तो यही फरमाया था कि मैंने खुद नबी अलैहिस्सलाम से सुना है, क्या ही अच्छा आदमी है अल्लाह का बंदा और कबीले का भाई खालिद बिन वलीद, अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार है, अल्लाह ताला ने उसको काफिरों पर चलाने के लिए नियाम से निकाला है, भेजा है। तो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह मकाम अता फ़रमाया। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सारी ज़िंदगी मुख्तलिफ़ मैदानों में जंगों में रहे, वो जहाँ सबसे ज़्यादा दुश्मन होते वहाँ सबसे आगे बढ़ के जाया करते। कहते हैं कि मैं ज़िंदगी भर शहादत की तमन्ना में रहा, लेकिन शहादत मुझे अपने घर के बिस्तर पर आ रही है। फरमाते थे कि मौत अगर मैदान कारज़ार में होती तो खालिद को मिल जाती, मैंने बड़ा तलाश किया लेकिन ये मुझे बिस्तर पर आई। ये उनकी अपनी बात थी, लेकिन असल के अंदर तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फरमाया था सैफुल्लाह। अब अल्लाह की तलवार किसी काफिर से तो नहीं टूट सकती ना, और मौत चूँकि आनी ही है तो वो तो फिर सबको आनी है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आ गई और अंबिया को आ गई, सबको आ गई, तो सहाबी को भी आनी थी। तो मौत चूँकि एक मुकर्रर करदा फ़ैसला है अल्लाह का, तो वो तो आना ही था, लेकिन ये अल्लाह की तलवार किसी काफिर से नहीं टूट सकती। अब इसमें चंद बातें और भी हैं, उसको इंशाल्लाह ज़िक्र कर लेते हैं। कोई भी दीनी तकाजा हो, जो जल्दी आगे बढ़ने वाले लोग होते हैं ना, उनके मकामात कुछ और होते हैं। ये अब्दुल्लाह इब्ने अबी रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत बड़े मकाम के सहाबी हैं, लेकिन चंद लम्हात का सोचना और तरद्दुद, फरमाया क्या कि जन्नत में रुकते रुकते दाखिल हुए, हदीस में उनका तख़त हिल रहा था, ये हदीस में। इसी तरह का एक वाक़िया सुल्तान महमूद गज़नवी का भी है। इन्होंने जब हिंदुस्तान को फ़तह किया और सोमनाथ का मंदिर जो 17वें हमले में हुआ और फ़तह हो गया, सारे बुतों को तोड़ दिया, एक सबसे बड़ा बुत बाकी रह गया, उसको तोड़ना चाहते थे, तो जो मंदिर के पुजारी थे वो आए, कहने लगे इसको मत तोड़ो, हम आपको इतना इतना माल देते हैं, इतना इतना माल देते हैं। तो थोड़ी देर के लिए रुक गए और इन लोगों ने आपस में मशवरा किया, सुल्तान महमूद गज़नवी ने साथियों से मशवरा किया, फतह तो हमें हो ही चुकी है तो इसको छोड़ देने में क्या हर्ज है, अगर माल मिल जाए वो काम आ जाए तो इसके ऊपर मशवरा किया जाए। तो उस मजलिस में सुल्तान के एक सिपह सलार थे, मसरूद गाजी नाम था उनका, मसरूद गाजी, उन्होंने कहा कि ये तो बुत फरोशी की बात है, अब तक तो बादशाह सलामत बुत शिकन मशहूर थे, क्या आप बादशाह बुत फरोश बन जाएंगे? सुल्तान महमूद गज़नवी के दिल को ये बात लगी और वो सो भी गए। उन्होंने सोने में ख्वाब देखा, ख्वाब ये देखा कि क़यामत का दिन है, एक फरिश्ता आके मुझे जन्नत की तरफ ले जा रहा है और दूसरा जहन्नम की तरफ ले जा रहा है। जो जन्नत की तरफ ले जा रहा है वो कहता है ये बुत चिकन है, और वो कहता है नहीं मैंने जहन्नम में लेके जाना है, ये बुत फरोश है। कहते हैं ये आँख की जब ख्वाब मैंने देखा तो मुझे बात समझ में आ गई, और उठने के बाद फौरी तौर पर मैंने उस बुत को भी तोड़ दिया जिसके बारे में सब लोग कह रहे थे इतना माल ले लो उतना माल ले लो। तो ये मामला हो जाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते हैं कि इंसान शौक के साथ आगे बढ़े, ये तरद्दुद भी ना हो, जब यकीन है कि इस्लाम सही है तो बस आगे बढ़ना है। अच्छा, नबी अलैहिस्सलाम ने मदीना तय्यबा में सहाबा को इत्तला तो कर दी, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम को गम भी बहुत था हज़रत जाफ़र की शहादत का। वो उनके घर गए, बच्चों को बुलाया, उनके सरों पे हाथ फेरा, आपकी आंखों से आंसू रवा हैं। और इतने में उनकी अहलिया हज़रत जाफ़र की अहलिया अस्मा बिनत आमीस आईं, कहने लगी या रसूल अल्लाह, क्या आपको जाफ़र और उनके साथियों के मुतालिक कोई ख़बर मिली है जो आप इस तरीके से ये सलूक कर रहे हैं, बच्चों के सर पे हाथ फेर रहे हैं, रो रहे हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अस्मा, हाँ जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हो गए। हज़रत अस्मा कहती हैं कि सुनते ही मेरी चीख निकल गई, बहुत सी औरतें मेरे पास जमा हो गई, और नबी अलैहिस्सलाम अपने घर तशरीफ़ ले गए, फरमाया कि आज जाफ़र के घर वालों के लिए कुछ खाना पका पका के भेजो,
वो अपने गम के अंदर हैं, सदमे में मशगूल हैं, उनका ख्याल रखो। नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर ख़ुद हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला की शहादत का इतना असर था, आप इस गम में 3 दिन तक मस्जिद में रहे और अपने घर तशरीफ़ न ले गए। इधर हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला के घर में नौहा शुरू हो गया, बैन शुरू हो गया, तो नबी अलैहिस्सलाम ने मना फ़रमाया कि ये बैन करना ये जायज़ नहीं, ये गुनाह है। तो फिर इस बैन को फिर बंद करवाया गया और नबी अलैहिस्सलाम ने क़यामत तक के लिए बता दिया कि मरने वाले के ऊपर नौहा करना, रोना, बैन करना ये इस्लाम के अंदर जायज़ नहीं। कुछ दिनों के बाद ये लश्कर वापस आ गया। जब लश्कर वापस आ गया था तो कुछ जज्बाती लोग भी थे, उन्होंने कहा फर्रारून, ये तो भाग के वापस आने वाले हैं। हर कौम में ना हर जगह कुछ जज्बाती लोग भी होते हैं। उन्होंने कहा फर्रारून, ये तो भाग के आने वाले हैं। क्यों? कि दुश्मन के पीछे नहीं गए, माल गनीमत जमा नहीं किया और दुश्मन को पूरा सबक नहीं सिखाया, ये तो फर्रारून है। बाकायदा ये आवाज़ें लग गईं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला बल कर्रारून, कि नहीं ये भागने वाले नहीं हैं, ये तो दोबारा हमला करने वाले हैं। तो जो लीडर होता है, बड़ा होता है, अमीर होता है, उसको मामलात को हैंडल करना आना चाहिए, समझना चाहिए। कि जोशीले लोग भी होते हैं तो जोशीले लोगों के ऊपर फ़ैसले नहीं होते, फ़ैसले तो बहुत हिकमत की ज़रूरत होती है, बहुत सारे और मामलात होते हैं। वो भी सहाबा ही थे ना जिन्होंने कहा, नौजवान होते हैं बाज़ के भी जब गए थे तो फिर पूरा काम होता, तो उन्होंने एक जुमला कह दिया फर्रारून। नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी तरबियत फरमाई, इस्लाह फरमाई, फरमाया ला बल कर्रारून, ये भाग के नहीं आए, ये तो दुश्मन जब पीछे पसपा हो गया, हट गया, पीछे हटने लगा, इन्होंने उस मौके को गनीमत जाना। असल तो था ना कि दुश्मन के ऊपर धाक बैठ जाए, वो तो बैठ गई, दुश्मन मरूब हो गया, वो भी हो गया, अब अपनी तादाद कमज़ोर है तो वापस आ गए कि दोबारा और बेहतर तरीके से करेंगे। और नबी अलैहिस्सलाम के पर्दा फरमा जाने के तकरीबन 25 साल के अंदर अंदर ये सारे इलाके मुसलमानों ने फतह कर लिए थे। तो जंग के अंदर हिकमतें भी होती हैं और मामलात भी होते हैं। तो ये कर्रारून थे, ये फर्रारून नहीं थे। जब ये वापस आए हैं तो एक अजीब मामला था, पूरे अरब के अंदर मुसलमानों की शान और शौकत जो है ना वो बढ़ गई और फैल गई और हर बंदा हैरान, जैसे कि उंगली दांतों से दबा लेते हैं ना, यही मामला हुआ कि मुसलमानों के अंदर इतनी हिम्मत, इतनी कुव्वत कि जाके अजम के सबसे बड़े सुपर पावर से जाके लड़ने लगें और फातह वापस आएँ। इस चीज़ ने तो मुसलमानों की इतनी मदद की। वो सुलह हुदैबिया 1400-1600 लोग थे नबी अलैहिस्सलाम के साथ, 6 हिजरी और 8 हिजरी में फतह मक्का के लिए जब नबी अलैहिस्सलाम गए तो 10,000 का लश्कर आपके साथ। कि इन बातों की वजह से मुसलमानों का एक रौब और एक पूरे अरब के ऊपर एक शान बैठ गई। तो फिर बहुत सारे लोग कसरत से सोचा, उन्होंने मुसलमानों को देखा, इस्लाम को समझा, पढ़ा, नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात को देखा और जब ठंडे दिल के साथ हसद से, तासुब से, बोझ से पाक होकर, नफ़रत से पाक होकर, मोहब्बत के साथ, ठंडे दिल के साथ जब कुरान को और हदीस को और दीन को समझा तो फिर इस्लाम दिल के अंदर आता चला गया और लोग मुसलमान होते चले गए। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए। वाखिरु दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।